किचन में हम ज़्यादातर है ना मतलब 4 से 5 चाकू इस्तेमाल करते हैं। इसमें पहला ये रहा हमारा चाकू और दूसरा ये रहा। इस चाकू का नाम तो मुझे पता नहीं है, लेकिन जो सब्जी होती है ना उसको थोड़ा मया करने के लिए, थोड़ा बारीक करने के लिए चाकू यूज किया जाता है। और ज़्यादातर तो ये चिकन वगैरह में यूज होता है, लेकिन हमारे यहाँ पे चिकन बनता नहीं है। एंड ये चाकू है, ये स्पेशल चाकू है क्योंकि हमारे जो शेफ सर है टेक दिस, ये यही चाकू यूज करते हैं और इनके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है ये चाकू, ठीक है। उसके साथ ही हमारे पास कुछ नॉर्मल चाकू होते हैं, जैसे एक ये है जिसको हम आलू वगैरह छीलते हैं, कुछ भी मान लो गाजर वगैरह। तो कुछ ऐसे चाकू होते हैं जो हमारे किचन में होना ज़रूरी है। एंड ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।